ਇਹ 11 ਮਹੀਨੇ ਨਾ ਹੈ ਮੱਖੀ ਚੀਨੀ ਬੱਚਾ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਕਰਨੇ ਬੱਚੇ ਉਹ ਬੱਚੀ है पट्ठी है ये पट्ठा करने माशाल्लाह कद बड़े बड़े ने ये अज आए केड़े राजनपुरी खांसी लगी तो क्या आ गया तो एक वो भी बकरी माशाल्लाह तो यह बकरी देखो रौनक लग गई माशाल्लाह। पसीना हो ना फंस भी जाएगी ना टक्कर मार देंगे।